गो डिजिटल इंडिया के इस भाग में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये है मेरे पास Redmi का 5A फ़ोन और आज की इस वीडियो एपिसोड में हम करेंगे 5A फ़ोन का टीयर डाउन और साथ में आपको बताएंगे किस तरह से आप जो है अपने फ़ोन का बैटरी कनेक्टर, टच पैनल को किस तरह से आप इसके मदरबोर्ड और दूसरे कंपोनेंट को जो आप इसको चेंज कर सकते हैं। तो चलिए फिर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सब्सक्राइब कीजिए गो डिजिटल इंडिया को लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए साथ में इस घंटे वाले आइकन को प्रेस कीजिए जिससे नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल जाए। दोस्तों, आज के इस वीडियो एपिसोड में 5A फ़ोन का हम टीयर डाउन करेंगे और बताएंगे कि आपको किस तरह से इसके जो कंपोनेंट है उसको आपको रिप्लेसमेंट करना है और कोई कंपोनेंट आपका वर्क नहीं करना है तो उसको किस तरह से आप चेंज कर सकते हो। इसके लिए कुछ टूल की रिक्वायरमेंट होगी जो आपको मार्केट के अंदर आसानी से मिल जाएंगे। इन टूल को आप ले आइए और इसको ओपन करते हैं। तो ये 5A फ़ोन, सबसे पहले क्या करना है आपको, इसका जो पावर है उसको ऑफ करना है। तो चलिए मैंने इसका जो पावर है उसको ऑफ कर दिया है और उसके बाद आप सिम टूल की हेल्प से इसका जो सिमटर है उसको बाहर निकाल लीजिएगा, अदरवाइज़ ये टूट सकता है। तो चलिए फ़िलहाल मैंने इन सभी को जो बाहर निकाल लिया, कुछ इस तरह से आपको इसका सिम टूल मिलता है। और उसके बाद क्या करना है कि आपको इसका जो बैक कवर है उसको ओपन करना है। बैक कवर की वीडियो मैं पहले बना चुका हूँ, उसका लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाके भी आप उस वीडियो को प्ले कर सकते हो। और चलिए तो इसको जो है इसका बैक कवर ओपन करते हैं। फिलहाल यहाँ से इस तरह से आपको इसको ज़ोर से दबाना है, यानी कि रगड़ते हुए। तो ये बैक कवर है जो इसके अंदर एक स्पेस बन जाएगा। फिलहाल मेरे इस में यहाँ पे स्पेस बन गया है और इस स्पेस को जो है मैं आगे की तरफ लेके चलूँगा और इसी तरह से ये ओपन होता चला जाएगा। एक बार स्पेस बनने के बाद इसको आगे की तरफ लेके चलिएगा। ये देखिए जैसे मैं कर रहा हूँ इसी तरह से आप इसके बैक कवर को ओपन करने की कोशिश कीजिएगा। तो चलिए फ़िलहाल मैं इसको इस तरफ ले आया हूँ घुमाते हुए और आपको एक बार इसको पूरी तरीके से ऊपर की तरफ से दाएं बाएं सबको घुमा देना है जिससे जल्दी ओपन हो जाए। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह से जो आप अपने फ़ोन का बैक कवर है उसको आप ओपन कर सकते हो। अगर आपका बैक कवर टूट गया है तो उसको आप रिप्लेसमेंट कर सकते हो या फिर आप चेंज कर सकते हो। इसके अंदर फ़िलहाल आपको जो बैक कवर है उसके अंदर कैमरा लेंसेज और फ्लैश लेंसेज मिलते हैं और कुछ इस तरह से आपको बैक कवर मिलता है। तो चलिए इसके बाद बात करते हैं इसके फ़ोन की। तो इस तरह से आपको इसका बैक और फ्रंट मिलता है। तो चलिए इसको मैं जो है इसके सभी स्क्रू को इसको ओपन कर लेता हूँ ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए। चलिए फ़िलहाल मैंने इसके जो सभी स्क्रू उनको ओपन कर लिया है और एक सील लगा हुआ स्क्रू इसके अंदर बच गया है तो उसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ। चलिए ये स्क्रू भी मैंने जो ओपन कर लिया है और इसके अंदर मैं आपको बता देता हूँ कि कितने इसके अंदर स्क्रू लगे हुए हैं। फिलहाल इसके अंदर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और ये 10 11 12 13 14, टोटल इसके अंदर जो 14 स्क्रू लगे हुए हैं और सभी को मैंने ओपन कर लिया। उसके बाद ये जो प्लास्टिक ब्लैक कवर है इसको आप उठा दीजिए। यहाँ पे आपको उठाने का एक आइकन यहाँ पे मिल जाएगा और एक ऊपर की तरफ मिल जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ से उठाने की कोशिश करता हूँ इसको। और फिलहाल ये जो है यहाँ से आपको इसको उठाना है। अगर यहाँ से नहीं उठ पाता है तो आगे की तरफ एक और आपको जो उठाने के लिए दिया गया है, यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ये देखिए ये यहाँ पे दिया हुआ है छोटा सा ब्लैक कलर का जो निशान सा बना हुआ है। तो ये देखिए इस तरह से जब उठाएंगे इसको तो तुरंत ये उठ जाएगा। और कुछ इस तरह से जो है ये ब्लैक कवर का बैक कवर है इसके अंदर मिलता है कुछ इस तरह से। और बात करते हैं इसके बोर्ड की, तो इस तरह से आपको बोर्ड मिलता है और इस तरह से इसके कंपोनेंट मिलते हैं। तो चलिए इसके जो जैक लगे हुए हैं, जो वायरिंग जैक लगे हुए हैं, उनको हम अलग कर लेते हैं और उसके बाद फिर इसका बोर्ड को ओपन करते हैं। तो यहाँ पे जो ये बैटरी कनेक्टर वगैरह, डिस्प्ले का कनेक्टर वगैरह, टच कनेक्टर वगैरह, जो पावर ऑन ऑफ का कनेक्टर है, उन सभी को मैं अलग कर रहा हूँ यहाँ पे। और कुछ जो ये कनेक्टर लगे हुए बैक की तरफ जो चार्जिंग पोर्ट होता है वहाँ के भी यहीं पे लगते हैं। और जो ये है आपका पावर ऑन ऑफ और वॉल्यूम अप डाउन बटन का।
चलिए सभी इनके जो जैक है वो मैंने अलग कर लिए है। उसके बाद इसका जो मदरबोर्ड है उसको उठाते हैं। अगर आपका मदरबोर्ड वर्क नहीं कर रहा है तो अगर आप मदरबोर्ड चेंज करना चाहें तो इस तरह से आप मदरबोर्ड को चेंज कर लीजिएगा। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह से कुछ आपको जो है 5A फ़ोन का जो मदरबोर्ड मिलता है, देखने में इस तरह से आपको मिलेगा। और इसके अंदर बात करते हैं इसके अंदर क्या क्या लगा है। तो यहाँ पे आपको जो है सिम ट्रे टूल और माइक्रो SD कार्ड का जो स्लॉट है वो आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे 2 स्लॉट है और यहाँ पे आपको जो है इस तरह से मिलता है। और इस तरफ आपको जो है बैक कैमरा मिलता है। यहाँ पे आपका ये जो बैक कैमरा है, चलिए इसको जो ओपन करते हैं। अगर आपका बैक कैमरा वर्क नहीं कर रहा है तो आप बैक कैमरा को है जो इस कंपोनेंट को है जो आप चेंज कर सकते हो। और इस तरह से जो है बैक कैमरा आपको मिलता है। इसके बाद बात करते हैं इसके जो है फ्रंट कैमरा की। तो यहाँ पे आपको फ्रंट कैमरा मिल जाता है। तो अगर आपका ये कंपोनेंट वर्क नहीं कर रहा है तो आप मार्केट में आसानी से इसको ले लीजिएगा और इसके बाद इस कंपोनेंट को आप चेंज कर सकते हो। इस तरह से जो आपको यानी कि फ्रंट कैमरा मिलता है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो 3.5 mm का जैक मिल जाता है, जो ऑडियो जैक होता है। और यहाँ पे आपको जो है सेंसर मिल जाता है। और यहाँ पे आपको जो है एक इंफ्रारेड सेंसर जो मिल जाता है, ऊपर की तरफ होता है जो। और यहाँ पे जो आपको एक फ्लैश LED लाइट मिल जाती है जो कैमरे के पास होती है। और इसके अंदर ये जो पावर ऑन ऑफ और वॉल्यूम अप डाउन बटन का जो है यहाँ पे जो जैक लगा हुआ है, पोर्ट लगा हुआ है वो है। और यहाँ पे वाइब्रेटर आपको मिल जाता है। और ये जो है आपको टच पैनल का जो है पोर्ट मिलता है। और यहाँ पे आपको जो ईयरफोन स्पीकर मिलता है। तो चलिए इस ईयरफोन स्पीकर को है जो हम ओपन करते हैं और आपको बताते हैं कि अगर आपका ईयरफोन स्पीकर वर्क नहीं कर रहा है तो आपको इस कंपोनेंट को है किस तरह से जो है आपको चेंज करना है। तो इस कंपोनेंट को आप मार्केट में आसानी से ले आइएगा और इस कंपोनेंट को जो आप चेंज कर सकते हो। तो चलिए फ़िलहाल इस कंपोनेंट को जो मैंने ओपन कर दिया है और इस तरह से इस कंपोनेंट को जो आप चेंज कर सकते हो। तो इस तरह से जो Redmi 5A फ़ोन का जो ईयरफोन स्पीकर है वो आपको मिलता है, कुछ इस तरह से आपको मिलेगा। तो चलिए इसके बाद बात करते हैं इसके जो बैक की तरफ है जो बोर्ड लगा हुआ है और इसके जो ये प्लास्टिक कवर है। फ़िलहाल पहले इसको ओपन करते हैं और बताते हैं कि आपको इसके प्लास्टिक कवर के अंदर क्या क्या लगा हुआ मिलता है। फिलहाल जो है प्लास्टिक कवर इस तरह से मिलता है और इस कवर के अंदर आपको जो है लाउड स्पीकर मिलता है, जो आपका फ़ोन का जो स्पीकर होता है। अगर आपका ये स्पीकर वर्क नहीं कर रहा है तो आप इस कंपोनेंट को है जो आप चेंज कर सकते हो। और मैं आपको बताऊंगा कि इस कंपोनेंट को आपको किस तरह से जो ओपन करना है। और इस तरह से आप इस कंपोनेंट को जो ओपन करना है आपको इसको चारों तरफ से ऊपर की तरफ उठाना है, क्योंकि ये जो है ग्लू से जो चिपका हुआ है इसको आपको आसानी से आराम से उठाना है। और आगे की तरफ से आपको इसको उठाने में जल्दी ये ओपन हो जाएगा। तो चलिए फ़िलहाल ये देखिए मैंने इसका जो कंपोनेंट है उसको ऊपर की तरफ उठा दिया स्पीकर को। और कुछ इस तरह से 5A फ़ोन का जो स्पीकर आपको मिलता है। और बात करते हैं इसके जो बैकबोर्ड के अंदर, यहाँ पे आपको वायरिंग पोर्ट मिल जाता है। इस वायरिंग पोर्ट को जो हम अलग कर लेते हैं और साथ में जो एक वायरिंग लगी हुई है इस वायरिंग को जो हम अलग कर लेते हैं। इनको जो आप डिस्कनेक्ट कर दीजिए, उसके बाद इसको जो बोर्ड को हम ओपन करते हैं। और उसके बाद यहाँ से आपको इसको ऊपर की तरफ उठाना है। तो चलिए इसको जो मैं उठाने की कोशिश कर रहा हूँ, आपको इसको जो है धीरे से उठाना है, जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है, अदरवाइज़ ये टूट सकता है। क्योंकि ये जो बैक की तरफ होता है जो बोर्ड वो बिल्कुल पतली सी कंडीशन के अंदर होता है और ये चिपका हुआ होता है नीचे की तरफ से। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि कुछ इस तरह से जो आपको बैक की तरफ वाला जो बोर्ड है वो मिल जाता है। इसके अंदर फ़िलहाल जो आपको एक चार्जिंग पोर्ट मिलता है और इसके अलावा और कुछ नहीं मिलता है। और ये एक वायरिंग का पोर्ट मिलता है जो आगे की तरफ मदरबोर्ड के अंदर से इसके अंदर कनेक्टिविटी को एडजस्टमेंट करता है। और इस तरह से दोस्तों आप इसको जो है हर कंपोनेंट को चेंज कर सकते हो। अगर आपकी बात करें डिस्प्ले चेंजिंग की, तो अगर आपका डिस्प्ले टूट गया तो या तो आप इसको हिट कीजिएगा और हिट करने के बाद इसको जो ऊपर की तरफ उठा लीजिएगा, इसको चेंज कर दीजिएगा। और बात करते हैं इसकी जो बैटरी रिमूव की, तो यहाँ पे आपको 2 टिप्स लगे हुए मिलेंगे। उन टिप्स को आप उठा के
और खींच देना है आपको, और जो बैटरी है वो आपका रिमूव हो जाएगा। तो चलिए फ़िलहाल मैं इसका जो बैटरी है उसको रिमूव करके आपको दिखा देता हूँ। और ये देखिए मैं इसको रिमूव कर रहा हूँ। और दोस्तों ये मैं आपके जो बैटरी रिमूव है वो यहाँ से जो इनका टिप्स है वो उनको उठा के आपको लॉन्ग खींचना है। और मैं खींच रहा हूँ, देखते हैं कि ये, ओ सॉरी, जो टिप्स है वो लगे हुए थे वो मेरे से टूट गए हैं। तो अगर आप देखना ही चाहते हैं कि किस तरह से आप इन टिप्स की हेल्प से जो बैटरी रिमूव कर सकते हो, तो फिलहाल जो है आप मेरा एक Redmi Y1 का वीडियो आप प्ले कर लीजिए, इसमें आपको पता चल जाएगा। फिलहाल इस बैटरी को जो मैंने वैसे ही ओपन कर दिया है। और ये देखिए इसको जो आपको इस तरह से जैसे आप खींचेंगे तो ये अलग हो जाएगी। अगर आपको देखना है कि बैटरी किस तरह से रिमूव करनी है, तो मैंने आपको पहले बताया कि आपको जो है मेरा एक Y1 या Y1 लाइट का जो है वीडियो आप प्ले कर लीजिएगा। उसके अंदर मैंने बताया कि किस तरह से जो आप बैटरी रिमूव कर सकते हो। और अगर इन दो वायरिंग को चेंज करना है तो आपको इनको यहाँ से उठाइएगा और इन वायरिंग को भी आप चेंज कर सकते हो। तो इस तरह से जो दोस्तों आप इस वायरिंग को जो आप चेंज कर सकते हो। अगर दोस्तों आपको वीडियो में बताए गए स्टेप्स के अंदर अगर आपको कोई प्रॉब्लम फेस हो रहा है, आपको इसके जो पार्ट है उसको आप रिप्लेसमेंट करने में, तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए और मैं आपके कमेंट का रिप्लाई बहुत जल्द करूँगा। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप लाइक कर दीजिएगा एक, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इसको शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। और थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। प्लीज़ मेरी वीडियो को जो आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को जो आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा।